ये बहुत बड़ी बात है, मुल्क के लिए कुर्बानी देना, शहीद होना, सब्र करना, पापा का नाम रोशन करना आपने और आगे लेके जाना है, ये बड़ी फख्र की बात है। बहुत बड़ी चीज़ है, मुल्क के लिए जान देना बहुत बड़ी। नागालैंड में जो हादसा हुआ जिसमें एक आईईडी ब्लास्ट में हवलदार इकबाल साहब जो शहीद हो गए, आज हम यहाँ उनके गांव में हैं। पूरा एरिया, पूरा सुरनकोट, पुंछ, रजौरी, पीर पंचाल जो है वो जो है गुस्से में है, गम में है। बड़े ही बहादुर जवान थे और हमें फ़ख्र है कि हमारा भाई जो है वो देश के काम आया है। आज आप देख रहे हैं कि तमाम लोग अपनी नम आंखों से और दिल में दर्द लिए जो है खड़े हैं, और हम इस मौके पर इकबाल साहब जो हमारे भाई थे और उनकी पूरी फैमिली उनके साथ खड़े हैं और उनको जो है खराज तहसीन पेश करते हैं। थैंक यू। आपको पता है कि एक बड़ा हुआ है जहाँ पे हमारे यहाँ के एक इकबाल जी हैं जो असम राइफल में उन्होंने अपनी जहाँ मुल्क के लिए जो कुर्बानी दी है, वहीं यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन साहब भी उनके साथ खड़ी है इस घड़ी में। और यहाँ के लोगों का ये कहना है कि हमें फ़ख्र है कि हमारे जवान ने मुल्क के लिए दिया, उनके बच्चे हमारे साथ यहाँ हैं, उनको भी फ़ख्र है। उनका कहना है कि हम भी इसी तरह से मुल्क की खिदमत करेंगे और मुल्क का नाम रोशन करेंगे। एडमिनिस्ट्रेशन हर तरह से इनके साथ है, जो भी होगी कोई उसको हम पूरी तरह साथ है। जी, मेरा नाम एजाज चौधरी है जी। आज कलर मोड़ा के हमारे भाई मोहम्मद इकबाल जो शहीद हो चुका है, आज उसका जो रस्म हमने अदा करके अभी हम फ्री हुए हैं। पूरे रूस से जो आर्मी RR 49 की तरफ से पूरा सलामी दी गई है। पूरा आज कलर गांव, पूरा डिस्ट्रिक्ट पुंछ पे जम्मू कश्मीर पूरा दुख में है, और आज हम सारे लोग मिलकर उनके परिवार के साथ बैठे हैं, दुख में शरीक में शामिल हुए हैं। हमें बहुत दुख है। अभी उनके 3 बच्चे हैं और बीवी है, और उनके फादर मदर हैं, भाई है, तो सारा परिवार है। तो हमारी ये भी रहेगी आपके माध्यम से कि जो भी इनका बच्चों का ख्याल रखा जाए, बीवी के माता पिता हैं उनका पूरा ध्यान दिया जाए, जो भी गवर्नमेंट की तरफ से कंपनसेशन जो भी चीज़ें हैं वो जल्द से जल्द इनको दिया जाए, और उनके बच्चों का खासकर ख्याल, उनकी पढ़ाई का खासकर ख्याल रखा जाए। बड़ा बच्चा 12th में है, दूसरा 8th में और एक 6th में है, भी बच्चे भी उनका पूरा ध्यान रखा जाए। बिल्कुल, हमें गर्व है अपने भाई मोहम्मद इकबाल पे कि उसने देश के लिए शहादत दी। नागालैंड के अंदर जिस तरह से दिन प्रतिदिन हालात बिगड़ते जा रहे हैं, और उसके अंदर डट के मुकाबला करते हैं हमारे असम राइफल में थे ये, और भी हमारे यहाँ के बहुत सारे हैं असम राइफल में जो हमेशा वहाँ लड़ते रहते हैं नागालैंड के अंदर। तो उसके लिए हमें गर्व है अपने भाई पे, मोहम्मद इकबाल पे, कि उसने देश के प्रति शहादत दी। हमें उस पर पूरा गर्व है। ना इधर से ही नूर अहमद चौधरी, एक सरपंच पंचायत हल्का कलर मोड़ा। सर, आज हमारा पूरा जो गांव है वो इस टाइम रंज में है, अफसोस में है कि हमारा एक नौजवान भाई जो इस मुल्क की खातिर शहीद हुआ। दूसरी तरफ से हमें फ़ख्र भी है, और मैं आर्मी का तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने उस भाई को यहाँ लाया और पूरी रस्म अदा की, सलामी दी। और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में भी SDM साहब थे, SDPO साहब थे, तहसीलदार साहब थे। मैं तमाम का मशकूर और ममनून हूँ कि उन्होंने हमारी भाई की जो रस्म है वो अच्छे ढंग से अदा की है, और हमें अपने भाई पर फ़ख्र है कि उसने पूरे गांव का नाम रोशन किया है। भारतीय सेना असम राइफल के एक जांबाज वीर सैनिक शहीद हवलदार मोहम्मद इकबाल साहब को पूरा हिंदुस्तान सलाम करता है, सलूट करता है। उनके जज्बे को जम्मू कश्मीर के जिला पुंछ का जो मेंढर इलाका है, यहाँ का गांव कलर मोड़ा के रहने वाले हवलदार मोहम्मद इकबाल साहब असम राइफल के
अंदर नागालैंड में अपनी सेवाएं दे रहे थे। ड्यूटी के दौरान वो अपने वतन पर शहीद हो गए, कुर्बान हो गए अपनी सरजमी, अपनी माटी पर। हवलदार मोहम्मद इकबाल साहब, रात का अंधेरा, उनके घर में जब उनका पार्थिव शरीर पहुंचा तो हजारों की तादाद में राजौरी, पुंछ के लोग, जम्मू कश्मीर की आवाम अपने इस जांबाज वीर सैनिक को सलाम करने, उनके दीदार करने, उनको सलूट करने यहां पहुंचे हैं। शहीद हवलदार मोहम्मद इकबाल साहब इस सरजमी पर शहीद हो गए। उनकी देशभक्ति, उनकी वतन परस्ती, उनकी हुब्बुल वतनी के जज्बे को पूरा हिंदुस्तान, हिंदुस्तान के नौजवान हमेशा याद रखेंगे। पूरा हिंदुस्तान अपने इस जांबाज वीर शहीद को सलाम करता है, सलूट करता है।
السلام عليكم